हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम आपको खांसी को ठीक करने का बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा बताएंगे। चाहे बच्चों को खांसी आ रही हो या बड़ों को आ रही हो, आप किसी को भी ये दे सकते हैं। इस नुस्खे का सेवन आप रात को सोते समय करेंगे। ये दिन में बिल्कुल भी इसका सेवन नहीं करने वाला है। आप रात को ही इसका सेवन करें तो ये आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगा। तो चलिए नुस्खे को भी देख लेते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना दोस्तों। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमें लेना होगा शहद। शहद हमने आधा चम्मच लिया है और इसी शहद में हमको मिलानी होगी काली मिर्च। दोस्तों, काली मिर्च आप सभी के घर में होगी। आप काली मिर्च ले लीजिए और उसको कूट कर दरदरा दरदरा उसको पीस लीजिए। और पीसने के बाद आप इसको एक चुटकी की मात्रा में लीजिए। बहुत ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन नहीं करना है, सिर्फ एक चुटकी ही लेंगे। अगर ज़्यादा लेंगे तो ये बहुत कड़वा हो जाएगा और बच्चे इसको नहीं खा पाएंगे। तो यहाँ पर ये एक चुटकी ही आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगी। तो देखिए, एक चुटकी काली मिर्च हमें ले लेना है और इसी में अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसका खाने का तरीका कुछ इस तरह से है दोस्तों। इसको जब आप सोने चलें तभी आप इसका सेवन करें, क्योंकि आपने देखा होगा कि अक्सर सोते समय खांसी बहुत ज़्यादा आने लगती है। तो आप इसको सोते समय ले लीजिए और उसके बाद पानी बिल्कुल भी मत लीजिए। पानी है या कुछ भी है, आप कुछ मत खाइए। इसको पी के आप सो जाइए। आप देखेंगे कि आपको रात को बिल्कुल भी खांसी नहीं आएगी, आप आराम से सोएंगे। ये बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। ये बच्चों को भी फ़ायदा पहुंचाता है, बड़ों को भी फ़ायदा पहुंचाता है। तो इसलिए आप इसका सेवन रात के समय ही करें। अगर दिन में आप इसको लेंगे तो आप उसके बाद कुछ ना कुछ खाते रहेंगे तो ये आपको उतना फ़ायदा नहीं पहुंचाएगी। लेकिन रात के समय ये आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगी। बच्चों को आप आधा चम्मच की मात्रा में दे सकते हैं और बड़े पूरा ले सकते हैं। पूरा एक चम्मच की मात्रा में आप बड़ों को सेवन करा सकती हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।